नमस्कार, मैं दीपक महाराज। आज हम बताएंगे पुराना से पुराना कोई भी खांसी हो, इसका देसी उपचार कैसे करें, घर बैठे बैठे कैसे ठीक करें, इसका हम परफेक्ट इलाज हम बताएंगे। करना यह है कि 10 ग्राम मुलहठी ले लें और 10 ग्राम काली मिर्च ले लें और दोनों को अच्छी तरह से भून लें। भून करके उसमें 10 ग्राम गुड़ मिला करके अच्छा से पेस्ट कर लें। पेस्ट करने के बाद मटर की दाना के जैसा गोली बना लें और एक एक गोली सुबह और एक गोली शाम, ऐसे क्रिया को 15 दिन खाते रहें। इससे पुराना से पुराना खांसी, कोई भी खांसी हो, जड़ से समाप्त हो जाता है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग नुस्खा के साथ लेकर के हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।